الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم میرے محترم اور محترم بزرگوں دوستو اور پیارے بچوں یہ دنیا امتحان گاہ ہے یہاں ہم اور آپ آزمائش اور امتحان کے لیے بھیجے گئے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ ایک مقام پر ارشاد فرماتے ہیں لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا تاکہ وہ تمہارا امتحان لے کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرنے والا ہے یہ دنیا دار العمل ہے دار الامتحان ہے جیسے بچے کا پیپر ہوتا ہے ایگزام ہال میں تو اس وقت اسے ریزلٹ نہیں بتایا جاتا اس وقت اس کا پیپر چلتا ہے ریزلٹ کب اناؤنس ہوتا ہے جب ریزلٹ کا وقت آتا ہے اس وقت جو اچھا ریزلٹ لاتا ہے وہ کامیاب ہوتا ہے اور جو فیل ہوتا ہے وہ ناکام ہوتا ہے اسی طریقے سے اس دنیا کے اندر ہمارا امتحان چل رہا ہے ہر لمحہ ہر آن ہر وقت ہم اور آپ امتحان میں سی سی ٹی وی کیمرہ آن ہے اللہ رب العزت ہمیں ہر وقت دیکھ رہا ہے ہم جلوت میں ہوں یا خلوت میں ہوں ہم سفر میں ہوں یا حضر میں ہوں ہم اکیلے ہوں یا کئی لوگوں کے ساتھ ہوں ہم مسجد میں ہوں یا بازار میں ہوں ہم گھر پر ہوں یا شادی ہال میں ہوں ہر جگہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے اور ہمارے سارے کیے ہوئے اعمال لکھے جا رہے ہیں اور ان ساری چیزوں کا ہمیں کل حساب دینا ہے فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى جو رائی کے دانے کے برابر بھی نیک عمل کرے گا کل قیامت میں اسے بھی دیکھ لے گا وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى جو رائی کے دانے کے برابر برا عمل کرے گا کل قیامت کے دن اسے بھی دیکھ لے گا دودھ کا دودھ ہو جائے گا پانی کا پانی ہو جائے گا حتیٰ کہ اگر کسی سینگ والے جانور نے بے سینگ والے جانور کو سینگ ماری ہوگی تو کل قیامت کے دن اللہ اسے سینگ عطا فرمائیں گے اور بدلہ دلوائیں گے پھر اسے مٹی بنا دیا جائے گا اور اس دنیا کے اندر ہمارا امتحان بھی ہوتا رہتا ہے ایسا نہیں ہے کہ ہم اس دنیا کے اندر یہ سوچیں کہ ہم تو نماز پڑھتے ہیں ہم تو روزہ رکھتے ہیں ہم تو اللہ کے فرما بردار بندے ہیں پھر ہمارا امتحان کیوں ہے نہیں امتحان انہی لوگوں کا ہوتا ہے کہ جو مقرب ہو فارسی کا ایک جملہ ہے مقربہ را بیش بود حیرانی ایک بادشاہ ہے بادشاہ کا محل ہے اس کا ایک پورا سسٹم ہے اس کے بہت سے لوگ ہیں جو فوج کے اندر کچھ لوگ وہ ہیں جو درباری ہیں اس میں سے بھی کچھ وہ لوگ ہیں جو شعبہ منسٹر کے اندر ہیں وزارت کے اندر ہیں کوئی بہت خاص ہے جس سے بادشاہ مشورہ کرتا ہے کسی ایک فوجی سے کوئی غلطی ہو جائے اتنی پکڑ اس کی نہیں ہوتی ہے کہ جتنا ایڈوائز جو مشورہ جس سے لیتا ہے جو مشیر ہے اس کی پکڑ ہوتی ہے کیونکہ جو جتنا قریب ہوتا ہے اتنا ہی زیادہ اس کو آزمائش کے اندر تپایا جاتا ہے اور پھر تب کر کے ہی سونا کندن لگتا ہے اللہ قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں خطبے کے اندر میں نے جو آیتیں کریمہ پڑھی ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ والأنفس والثمرات وبشر الصابرين ہم تمہیں آزمائیں گے ضرور بھی ضرور آزمائیں گے لام تاکید قانون تاکید ثقیلہ در فعل مستقبل معروف یہ جو حضرات عربی پڑھیں انہیں سمجھ میں آئے گا
कितनी ताकीद के साथ अल्लाह फरमा रहे, हम जरूर भी जरूर ताकीद के साथ तुम्हें आजमाएंगे, आजमाइश तो होनी तय है। किस चीज के जरिए? थोड़ा सा डरा करके, मिनल खौफी वल जुई, कभी ऐसा है कि फाका भी होगा उसे भी बर्दाश्त करना है, वनक्सिम मिनल अमवाल, कभी माल कम हो जाएगा, पैसा नहीं है, बच्चा बीमार है, इलाज नहीं कर पा रहे हैं, सैलरी नहीं मिल रही टाइम से, हमारा है, वल अनफुसी, जानों को लेकर के ऐसा है कि जानों पे जाने जाएंगी, कितने लोगों की जाने गई, अभी हालिया आप हजरात देख रहे हैं कि बाकायदा अल्टीमेटम जारी कर दिया गया है कि आप गजा को खाली कर दीजिए, और दो रूट इसराइल ने दिए हैं, इस रूट से जाइए या इस रूट से, और अगर वक्त लिमिटेड टाइम के अंदर नहीं खाली किया तो फिर बम से हम सबको उड़ा डालेंगे और सबको नेस्त तो नाबूद कर डालेंगे। ऐसे अहवाल इस उम्मत मुस्लिमा के ऊपर चल रहे हैं, ऐसे हालात के अंदर भी इस्लामी ममालिक अपने ख्वाब के अंदर सरमस्त हैं। कोई दिवाली मना रहा, अभी कल हमारे पास खबर आई है बहरेन के अंदर बाकायदा अरब हजरात दिवाली मना रहे हैं और कह रहे हैं ये तीसरी ईद है जिसे ईद उल अनवार कहते हैं। कहीं पर डांस हो रहा है, कहीं पर ठुमके लगाए जा रहे हैं, कहीं पर आईपीएल और कहीं पर कोई मैच के अंदर सब लोग मस्त हैं, और वहां पर हमारे बहनों को, हमारी माओं को, बच्चों, छोटे छोटे बच्चों को हमेशा के लिए नेस्तो नाबूद किया जा रहा है। बस मैं इतना कहना चाहूंगा अपने उन गजा की माओ से और उन यतीम उन बच्चों से और उन लड़कों से जो नौजवान थे, इतना कहना चाहूंगा कि कल कयामत के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तुम ये हमारी शिकायत न कर देना, हम मजबूर हैं, हम बेबस हैं, हमारे पास आलीशान बंगले हैं, हमारे पास गाड़ियां हैं, हमारे पास सब कुछ है, लेकिन ऐ गज़ा वालों, ऐ फिलिस्तीन के लोगों, हमें माफ कर देना, हम तुम्हारी जर्रा बराबर मदद नहीं कर सकते, क्योंकि हम दुआ भी नहीं कर सकते तुम्हारे लिए, हमारे पास टाइम ही नहीं है, हम इतना बिजी चल रहे हैं फिलिस्तीन वालों, गजा वालों, कल कयामत के दिन माफ कर देना, नबी के सामने हमारी शिकायत न करना, पूरी उम्मत मोबाइल के अंदर मस्त है। हमसे तो इसराइली सामान का, प्रोडक्ट्स का बायकॉट नहीं हो रहा है, जो कोका कोला पीते हैं, पेप्सी पीते हैं, वो छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, उसी कोका कोला और पेप्सी को निचोड़ करके जो पैसा आप देते हैं, उन पैसों को आपकी माँ और आपकी बहनों को तबाह बर्बाद करने में इस्तेमाल किया जा रहा है, और मुसलमानों उस पैसे को उनके सामानों को बायकॉट करने के लिए तैयार नहीं, केएफसी के सामान के बर्गर खाने के अंदर मशगूल हो, और बहुत से हजरात जो है सोशल मीडिया के ऊपर तरह तरह की खबरें उड़ा रहे हैं जिनको न दीन की कोई मालूमात है। आज तो सोशल मीडिया का दौर है, हर इंसान यूट्यूब चैनल खोल करके बैठ गया है और मुफ्ती बन गया है, किसी ने भी जुब्बा कुब्बा पहन लिया, सामने वाले ने समझा कि मुफ्ती साहब आ गए। अभी कल देख रहा था तो किसी साहब ने कहा कि ये कयामत की अलामत और निशानी है कि मस्जिद अक्सा को शहीद कर दिया जाए, मस्जिद अक्सा को शहीद कर दिया जाएगा, ये कयामत की अलामत है। बुखारी शरीफ के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 अलामत बताई हैं, उनमें से एक है बैतुल मुकद्दस फतह हो, शहीद या जाए इसकी बात नहीं है, फतह होने की बात है, और अल्हम्दुलिल्लाह बैतुल मुकद्दस फतह होगा। और इसी तरीके से खाने काबा की शहादत है, खाने काबा को ढा देने की बात हदीस के अंदर आई है। इसलिए मैं आपसे बार बार कहता हूं कि दीन ऑथेंटिक लोगों से लें, जैसे दवाई ऑथेंटिक डॉक्टर से लेते हैं, वरना झोला छाप डॉक्टर जैसे आपके सेहत के लिए और आपकी जान के लिए खतरा हो सकता है, ऐसे ही नीम मुल्ला आपके ईमान के लिए खतरा हो सकता है। नीम डॉक्टर खतरा जान और नीम मुल्ला खतरा ईमान। अब ऐसे हालात में क्या करना है? कुरान और अहादीस की रोशनी में, शरीयत की रहनुमाई में हमें चार ऑप्शंस मिलते हैं, हमें चार चीजें मिलती हैं कि जब हमारे ऊपर आजमाइशें आए तो मुसलमान चार काम करें। सबसे पहला काम क्या करना है? जब आपको कोई गम की खबर मिले, जब हमें कोई दुख की खबर मिले, तो हमें पढ़ना है अल इस्तिरजा। क्या करना है? इस्तिरजा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।
अभी खुद में आयत पढ़ी गई, इदा असाबतुहुम मुसीबा, जब ईमान वालों के ऊपर कोई मुसीबत आती है, कोई परेशानी आती है, तो क्या कहते हैं? कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह ही की मिल्कियत हैं और अल्लाह ही की तरफ हमें लौट करके जाना है। आज हम क्या कहते हैं? अल्लाह ताला को हमरे ही लेना था, हमरे ही बच्चा मिला था ले जाने के लिए, यानी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहने के बजाय हम जजा फजा में लग जाते हैं। ये ईमान वालों का शेवा नहीं है, और हम लोगों ने इसको मरने की दुआ समझ रखा है। किसी का इंतकाल हो गया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, सिर्फ मरने की दुआ नहीं है, कोई दुख कोई तकलीफ पहुंचे, हत्ता की रिवायतों में आता है कि अगर चराग भी गुल हो जाता तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहा करते। लाइट चली जाए तो आप क्या कहेंगे? काट दिस, ना टाइम देखा। अरे भाई, आप पहले इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़े, ये इस्लामी तालीम है। लाइट चली गई तो काट दिस नहीं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, फिर उसके बाद आप कहिए कार्डिस की पार्टी जो बोलना बोलो, लेकिन पहले शरीयत के ऊपर अमल करना, फिर उसके बाद फोन लगाइए। हमारे बड़े साले साहब हैं रिजवान साहब, उनके पास नंबर है, जैसे ही लाइट कटेगी फौरन फोन करते हैं, और दारोगा के नाम से उनको जाना जाता है, रिजवान दारोगा, और उनके फोन से इतना ज्यादा वो घबराया हुआ है कि फौरन लाइट दे देता है। वो समझता है कि कोई बहुत बड़े ऑफिसर फोन कर रहे हैं, तो ये वो करना है, लेकिन पहले इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ना है। और ये सिर्फ मरने की दुआ नहीं है, हत्ता कि आपके घर में लाइट चली जाए, हत्ता कि आपको कोई गम लाइक हो जाए, किसी का एक्सीडेंट हो जाए, या कोई भी परेशानी आ जाए, तो हमको इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ना है। दूसरे नंबर पर क्या करना है? हमको जजा फजा से बचना है, जजा फजा नहीं करना है। अल्लाह को हमारा ही बेटा लेना था, मुसीबत तो हमारा घर ही देख ली है, नहीं नहीं नहीं, ये काम ईमान वालों का नहीं है। हमें जजा फजा से बचते हुए हमें उसके ऊपर सब्र करना है, सब्र का मुजाहरा करना है। इन्नल्लाह मा सबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और फिर क्या करना है? तीसरे नंबर पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से जो आजमाइश आती है, कभी ऐसा होता है कि रुतबे को बुलंद करने के लिए आती है। चुनाचे एक रिवायत के अंदर है कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी अपने बंदे के लिए कोई दर्जा तय कर देता है, कोई मकाम तय कर देता है, और उसकी नेकियां इतनी नहीं होती हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी आजमाइश के अंदर उसे मुब्तला करता है, और फिर उस आजमाइश के बर्दाश्त करने और सब्र की वजह से अल्लाह उस मकाम को पहुंचा देता है। एक रिवायत के अंदर आता है कि दुनिया के अंदर जो लोग अहले आफियत हैं, खुशी और इंतहाई आफियत के साथ जिंदगी गुजार रहे हैं, और अहले बला जो मुसीबत वाले हैं, कल कयामत के दिन जब अल्लाह उन्हें इनाम से नवाजेंगे, बदले से नवाजेंगे, तो आफियत वाले ये तमन्ना करेंगे कि काश हमारे जिस्म को दुनिया में कैसी कैसियों से काटा गया होता, और आज हमको इतने इतने बड़े मकाम और मर्तबे मिले। इसलिए आजमाइश भी आती है, एक हदीस में है कि मोमिन को कांटा भी चुभता है तो अल्लाह एक दर्जा उसका जन्नत में बुलंद फरमाता है। इसलिए उसको इंतहाई सब्र के साथ बर्दाश्त करना है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, चल रहे ठोकर लग गई तो क्या कहेंगे? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और अगर पत्थर है तो हम उसको रास्ते से हटा देंगे। अल्लाह के नबी का इरशाद है, ये ईमान का शोबा है, व इमातुल अदा अनि तरीक, रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटा देना। और चौथे नंबर पर सारी चीजों को करते हुए हमें अल्लाह के रास्ते में सदका करना है। हदीस में है, अस्सदकतु तदफउल बला, सदका बलाओं को टाल देता है, इसलिए हमें सदके का भी एहतमाम करना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको कम से कम अहले फिलिस्तीन और गज़ा के लिए दुआओं का एहतमाम करने की तौफीक दे, और नमाजों का एहतमाम करने की तौफीक दे, खुसूसन फजर की नमाज के अंदर हर मस्जिद के अंदर कुनूत नाजिला का एहतमाम किया जाए। इससे पहले भी कई मरतब मैं ये बात आपसे कह चुका हूँ, जो हजरात भी यहाँ तशरीफ लाए हुए हैं, ये आप लोगों की जिम्मेदारी है, अपनी अपनी मस्जिद के अंदर फजर की नमाज में कुनूत नाजिला का एहतमाम करें। और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामत बरकातहुम ने फरमाया है कि हर नमाज के अंदर, वैसे तो फजर की नमाज में अहनाफ के नजदीक जमात के अंदर कुनूत नाजिला पढ़ी जाती है,
और इसके अलावा हर नमाज के अंदर अपनी दुआओं के अंदर हम कुनूत नाज़िला का एहतिमाम करें। छोटी सी दुआ है, अल्लाहुम्मा हदीना फी मन हदैत वआफिना फी मन आफैत वतवल्लना फी मन तवल्लैत, ये आप देख करके भी पढ़ सकते हैं, और अगर आप वो नहीं पढ़ सकते हैं तो कम से कम अपनी ही जुबान के अंदर हम उनके लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करें। और औरतें घरों के अंदर हर नमाज के बाद, बच्चियां घरों के अंदर हर नमाज के बाद इस दुआ का एहतिमाम करें, और फज्र की नमाज के बाद हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी साहब दामत बरकातहू ने अपील की थी कि 3 मरतबा सूरह मुज़म्मिल पढ़कर इसी तसव्वुर के साथ हम पढ़ने का एहतिमाम करें और उनके लिए दुआ करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब लोगों से और खुसूसन अहले फिलिस्तीन और गज़ा से जो हालात चल रहे हैं उनको दूर फरमाए, और अल्लाह जल्द अज जल्द मस्जिद अक्सा को फतह याब फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको दीन के ऊपर इस्तेकामत अता फरमाए और ईमान पर अल्लाह सबका खात्मा अता फरमाए। आमीन वा रहमतुल्लाह।